ध्यान से इस वीडियो को सुनो। What if I told you ये जो मूवी का सीन है इसका साउंड was actually AI generated। इस टूल का नाम है Sonic Vision LM और ये आपके वीडियोस के लिए साउंड इफेक्ट्स क्रिएट कर सकता है यूजिंग AI। अगर ये टूल आपको यूज करना है ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है बिकॉज ये अर्ली स्टेजेस पे है अभी। बट इमेजिन करो फ्यूचर में अगर आप एक वीडियो अपलोड करते हो इस टूल को, वो ऑटोमेटिकली आपका साउंड इफेक्ट्स क्रिएट कर देगा। एज अ वीडियो एडिटर एंड साउंड डिजाइनर माई सेल्फ, मुझे बहुत टाइम लगता है साउंड इफेक्ट्स और म्यूजिक क्रिएट करने में। ये टूल मेरा लाइफ सुपर सिंपल कर देगा। सो अगर आप वीडियो एडिटिंग और साउंड डिजाइन के बारे में और जानना चाहते हो तो इस पेज को फॉलो करो।